नए तरीके से चाय बनाने के लिए सबसे पहले लेंगे हम अदरक, काली मिर्च, हरी इलायची। 2 कप चाय के लिए इतनी सामग्री ली है और जिस पैन में हम बनाते हैं चाय उसमें लेंगे 2 कप के लिए 4 चम्मच शक्कर और उसे धीमी आंच में बिना पानी डाले पिघलाएंगे। जब पिघल जाएगी तो इस तरीके की हो जाएगी तो इसमें डालेंगे हम 1 कप पानी और इसमें डालेंगे कुटी हुई काली मिर्च। काली मिर्च बहुत कम लेनी है, 2 से 3 दाने ही लेने हैं। और अब इसमें डालेंगे 1 चम्मच भरकर अच्छी वाली चाय पत्ती और इसे खूब अच्छे से चम्मच से बीच-बीच में चलाते हुए उबालिए। फिर डालेंगे 1 कप दूध इसमें और इस दूध को भी अच्छे से यानी कि उबालिए अब चाय को और चम्मच से चलाते हुए ऊपर से चाय गिराते जाइए और आधा 1 मिनट तक उबालने के बाद में चाय को छान लीजिए। चाहे तो 1 चुटकी नमक भी डाल सकते हैं।